ई व्ही एम विरोधात भुगू शहरातील डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर स्मारक ते जिल्हाधिकारी कार्यालयापर्यंत गुग्गुस काँग्रेस कमिटी व सामाजिक संघटनेच्या वतीने लोकशाही बचाव पदयात्रा काढण्यात आली सदर पदयात्रा जिल्हाधिकारी कार्यालयापर्यंत काढण्यात आली त्या ठिकाणी निवासी जिल्हाधिकाऱ्यांना निवेदन देऊन महाराष्ट्रात होणाऱ्या महानगरपालिका नगर परिषद जिल्हा परिषदेसह सर्व निवडणुका या बॅलेट पेपरवर घ्या ही मागणी करण्यात आली सदर पदयात्रा ही काँग्रेस अध्यक्ष राजू रेड्डी यांच्या नेतृत्वात काढण्यात आली मुर्दाबाद अमित शाह मुर्दाबाद नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी आज भूगुज ऐसी बहुत लोग जो माताएं बहने और युवा मित्र सभी जन पैदल यात्रा भूगुज से चंद्रपुर कलेक्टर ऑफिस आए जिनमें बैलेट पेपर पे इलेक्शन लेने के लिए हम लोग सब मिलके के यहाँ पर आए मुझे ऐसा लगता है कि महाराष्ट्र में कोई पहला कदम उठाया वो गुग्गू से उठा और घूगूस से 25 किलोमीटर पैदल चलना कोई मामूली बात नहीं है सर्वप्रथम मैं सभी महिलाओं को और युवा साथियों को सर झुका के नमस्कार करता हूँ कि इन्होंने एक बहुत अच्छा कार्य यहाँ पर किया है आज हम लोग कलेक्टर ऑफ स्कूल में इससे पहुंच गए और कलेक्टर साहब को हम निवेदन देने वाले हैं कि आने वाले चुनाव बैलेट पेपर पे लिए जाए लेकिन आप लोगों को मालूम है छह महीने पहले जहां पर खासदार की इलेक्शन होता वहाँ पर इंडिया आघाड़ी को यहाँ पर बहुमत मिलता लेकिन अभी अभी जो इलेक्शन हुआ विधानसभा का वो महायुति को बहुमत मिलता और बहुमत भी ऐसा वैसा नहीं बहुमत में कहीं ना कहीं देखा गया तो एक तरफ का यहाँ पर तो विरोधी पक्ष नेता तक नहीं बचा है तो कहीं ना कहीं महाराष्ट्र सरकार ने किसी को मालूम है न मालूम लेकिन ये वहाँ बात ऊपर से सेट हुआ है और महाराष्ट्र के अंदर में ये बम्पर जीत जीते हैं ये लोगों का जीत नहीं है एक लोकतंत्र का जीत नहीं है इसीलिए आज सर्व सामान्य कार्यकर्ता कोई चुनाव लड़ने जाता है वो पांच साल काम करता लेकिन पैसे के आगे चुनाव लड़ नहीं पाता है इसीलिए सब मिलके आज हम लोग यहाँ पर कलेक्टर साहब को मिलने आए निवेदन देंगे आने वाले चुनाव सभी चुनाव बैलेट पेपर लेने के लिए विनती करते हैं अगर वो विनती नहीं मानता तो आने वाले में भव्य आंदोलन और करते जाएंगे बैलेट पेपर धाले ली तीस मतान की भारतीय जनता पार्टी इमानदारीनं जिंकू शकत नाही त्यांची उघडचोरी या देशानं पाहिली ती भारतीय जनता पार्टी या देशामध्ये फक्त आणि फक्त व्ही एमच्या भरोशावर जिंकून येते ज्याचं तुम्हाला या निवडणुकीत एक सुंदर असं उदाहरण देतो की नांदेड इथं लोकसभेच्या पोटनिवडणुकीत काँग्रेस पक्षाचा विजय झाला आणि त्याच्या सहाच्या सहा विधानसभेवर भारतीय जनता पार्टी निवडून आली आता तुम्ही विचार करा जो माणूस काँग्रेसले मत देईल तोच माणूस एकाच वेळेला भारतीय जनता पार्टीला मत देऊ शकते का हे असं होऊ शकत नाही हा विचारसरणीचा प्रश्न आहे जो माणूस काँग्रेसला मत देईल तो मेला तरी भाजपले मत देत नाही त्या ठिकाणी हे सरळ आहे का हे लोक ईव्हीएमची सेटिंग करून जिंकून आलेले